निर्वाचन लड़िबार निशा करदेला पागल। 238 थर हारिबा पर भी व्यक्ति मानुनाहांती हार। 2024 रे पुणी बनिछंती लोकसभा प्रार्थी। भारतर सबुठु असफल प्रार्थी भावे लिम्का बुक रे कले रेकर्ड। कथारे अछि विफलता मनीष को भांगी दिए। बारंबार विफल हेबा परे भी प्रत्येक मनीष चेष्टा करने को ही छाड़ दियंती, किंतु बहुत कम लोक थांती जो माने निजर चेष्टा आगक भी जारी रखती, जहा फल तांको सफलता मिलता है। से भली जड़े व्यक्ति निर्वाचन रे 238 थर विफल हेबा परे भी पुणी थरे निर्वाचन रे लड़िबाकू हेउछंती सजबाज। तेबे से व्यक्ति जनक हेउछंती के पद्मराजन। थरे कि दुई थर नुहे, 200 थरु अधिक थर से विफल हेबा परे भी आगामी लोकसभा निर्वाचन रे प्रतिद्वंदिता करबाकू अंटा भिड़िछंती। के पद्मराजन को कथा कहबाकू गले से जणे टायर मरामती दुकान करिछंती। से निज राज्य तमिलनाडुर मेटरु 1988 रे निर्वाचन लड़िबा पई आरंभ करथिले। जणे साधारण लोक मध्य निर्वाचन रे किभली भाग नै परिबो से नै से प्रमाण करबाकू चाहुछंती। सेथिपई से बारंबार विफलता सत्वे निर्वाचन रो प्रार्थी होई आसुछंती। पद्मराजन कहंती जे लोकंकर टाही टापरा तांकू पथभ्रष्ट करि परिबो नाही। से निश्चय दिने ना दिने निर्वाचन रे जीती समस्तक मुह बंद कर देबे। से हारिबा परे भी खुशी होई थांती। तेबे चलित वर्ष एप्रिल 19 रु आरंभ हेबाकू जाउथबा साधारण निर्वाचन रे तमिलनाडुर धर्मपुर जिल्लारू से सांसद भावे छिड़ा हेबे बोली जणा पड़छि। निर्वाचन राजा भावे से बेस परिचित। पद्मराजन राष्ट्रपति पदठारू आरंभ करी तृणमूल स्तर रे मध्य प्रतिद्वंदिता करिसंती। वर्तमान पर्यंत से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्वतन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, पूर्वतन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह एवं कांग्रेस नेता राहुल गांधी ठारू मध्य से हारिछंती। एहा परे भी से निज हार को खातिर न करी आगु बढ़ी चलिछंती। प्रतिपक्ष रे किए छिड़ा होईछि से केबे देखंते नाही। निर्वाचन रे भाग नेबा ही ताको पई सर्वश्रेष्ठ श्रेय बोली से सर्वदा कहि आस्थांती। तेबे निर्वाचन रे लड़िबा मागणा नुहे। वर्तमान पर्यंत से नॉमिनेशन फी बाबद रे लक्षाधिक टंका खर्च करि सारलेनी। गोटे पटे निर्वाचन रे तांकु विफलता मिलुथुवा बेले अन्य पटे तांकर आउ एक रेकर्ड हासिल करछंती। लिम्का बुक ऑफ रेकर्ड रे भारतर सबुठारु असफल प्रार्थी भावे पद्मराजन को स्थान मिली। तथापि से हार मान नाहंती। चलित वर्ष मध्य निर्वाचन लड़िबे। व्यवसाय कथा कहबाकू गले टायर मरामती छड़ा से होमियोपैथिक उपचार प्रदान करबा सह स्थानीय एक गणमाध्यम रे संपादक भावे मध्य कार्य करुछंती। किंतु ताकर समस्त चाकरी मध्यरे निर्वाचन लड़िबा सबुठारु गुरुत्वपूर्ण बोली से कहिथांती। तेबे से शेष निश्वास पर्यंत निर्वाचन लड़िबे बोली कहिसंती। ब्यूरो रिपोर्ट, प्रतिदिन टीवी।